खांसी, चाहे काली खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, सूखी खांसी हो, या एक होती है कुकुर खांसी, यानी डॉग की तरह ऐसा खांसते हैं। तो खांसी कैसी भी हो बहुत कष्टकारी होती है। तो खांसी के लिए एक बहुत ही अनुभूत प्रयोग आपको बता रहा हूं मैं। करना क्या है, रात को बिस्तर पे जाने से पहले, सोने से पहले अदरक का टुकड़ा लेना है, उसको कूट के उसका रस निकालना है 1 चम्मच में। फिर उसको गैस जला के और उस रस को, अदरक के रस को गर्म करना है। फिर जब वो गर्म हो जाए, थोड़ा थिक हो जाए, तो उसको नीचे उतार लें, गैस बंद कर दें। फिर उतना ही शहद उसे मिक्स करके और थोड़ी सी काली मिर्च डाल के मुंह में लें और आराम से उसको खा के सो जाएं। खाने के बाद पानी नहीं पीना है, कुछ भी नहीं करना है। 1 हफ्ते तक ये प्रयोग करें, कैसी भी खांसी होगी आपको उससे मुक्ति मिल